morning, children. Today we are going to learn on counting. So let's see what is there in the counting. So come with me. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up the sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hand. Cuckoo. So children, repeat after me. 1, 2, buckle my shoe. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up the sticks. 5, 6, pick up the sticks. 7, 8, lay them straight. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hand. 9, 10, a big fat hand. कुकड़ू। आज हम एक हिंदी पोयम पढ़ेंगे। पोयम का नाम है पेड़। पेड़ पेड़ हमें क्या देता है? फल और फूल। और पेड़ हमें जिससे हम सांस लेते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे पेड़ लगाओ सारे मिलकर पेड़ लगाओ, धरती पर हरियाली लाओ, प्रदूषण को दूर भगाओ। पेड़ हमें देता फल और फूल, इन्हें काटने की करो न भूल। पेड़ लगाओ सारे मिलकर पेड़ लगाओ। अभी आपको मेरे साथ बोलना है। पेड़ लगाओ सारे मिलकर पेड़ लगाओ, धरती पर हरियाली लाओ, प्रदूषण को दूर भगाओ। धरती पर हरियाली लाओ, प्रदूषण को दूर भगाओ। पेड़ हमें देता फल और फूल, इसे काटने की करो न भूल। पेड़ हमें देता फल और फूल, इसे काटने की करो न भूल। पेड़ लगाओ सारे मिलकर पेड़ लगाओ। पेड़ लगाओ सारे मिलकर